गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल बुरक्का में तकरीब बसिलसिला 23 मार्च यौम पाकिस्तान इनेकाद पजीर हुई, जिसमें असातिज़े कराम, तलबा और PTC मेंबरान ने शिरकत की। इस मौका पर तलबा ने 23 मार्च यौम पाकिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ तकारीर, मिली नग़मे, दुआ और टैबलो पेश करके हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। तकरीब का बाकायदा आगाज़ तालिब इल्म मुदस्सिर ने तिलावत कुरान पाक से किया। तिलावत के बाद इरशाद ने खूबसूरत आवाज़ में नात रसूल पेश की। बात ये बता दी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी, हर ज़माना सुन ले ये नवाई हादी, ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। सब ने एहतराम के साथ खड़े होकर कौमी तराना सुना। इसके बाद तैमूर, विसाल, अमान और फराज ने तकारीर और अशार से करारदाद पाकिस्तान की अहमियत पर खूब रोशनी डाली और मुसलमान रहनुमाओं की लाजवाल कुर्बानियों को खूब खराज तहसीन पेश की। शिकार हो जाते, यहाँ तक कि मुसलमानों के मजहबी त्योहार, इबादतगाहों पर भी पाबंदियां लगा दी गई। मुसलमानों के रहनुमाओं ने समझ लिया कि अब हम इनके साथ नहीं रह सकते, क्योंकि इनका मजहब, तारीख, सकाफत, रस्म रिवाज एक दूसरे से अलग है। अब हमें अलग वतन हासिल करने की जरूरत है। इस मकसद को पूरा करने के लिए मुसलमानों के रहनुमाओं ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का इजलास बुलाया और 23 मार्च 1940 को लाहौर के इकबाल पार्क में एक अजीमोशान इजलास का इजाज़ा मोहम्मद अली जिन्ना के एक रहनुमाई में और लाहौर रिसोल्यूशन Muslim of India stood for their rights and gathered at Minar Pakistan under the leadership of Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. They raised the slogan पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। लेके रहेंगे पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान। People sacrifices their lives for the formation of Pakistan. शहीदां वतन के हौसले थे दीद के काबिल, शहीदां वतन के हौसले थे दीद के काबिल। वहाँ पर शुक्र करते थे जहाँ पर सबर मुश्किल था। एंड देन नादान ये समझ बैठे कि हमें कुव्वत ललकार नहीं। ना देखना मेरे वतन को अपनी बुरी नजर से ए दुश्मन, ना देखना मेरे वतन को अपनी बुरी नजर से ए दुश्मन, वरना जमाना गवाए हम ऐसी आंखें अक्सर फोड़ देते हैं। टैबलो और मिली नगमे से ये तकरीब इख्तिताम पसीर हुई।
सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे मेरे प्यारे वतन, तू सलामत रहे मेरे प्यारे वतन, तू सलामत रहे बाग़बाने चमन, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। तकरीब मुकम्मल होने के बाद स्कूल में शजरकारी भी की गई, जिसमें असातिज़ा कराम, तलबा और PTC मेंबरान ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया।